आज हम मेरुदंड के 5 अभ्यास करेंगे। तो शुरुआत करते हैं भुजंगासन से। उल्टा लेट जाएंगे, पैर सीधे, हाथ आपके शोल्डर्स के बगल में, सांस लेते हुए ऊपर की तरफ जाएंगे। अपना बॉडी का जो लोअर पार्ट है वो आपका जमीन पे ही रहना चाहिए, सिर्फ ऊपर पार्ट उठाना है। इस तरह से 10 से 25 बार कर लेंगे। यह भुजंगासन। अब करेंगे मकर आसन। इस तरह से सांस को छोड़ते हुए पैरों को ऊपर ले जाएंगे। सर आपका हाथों के बीच में, आपकी स्पाइन पे असर पड़ेगा। एक एक पैर से भी कर सकते हैं या दोनों पैरों से। आप सीधा लेट जाएंगे, सीधा लेट के करेंगे आपका मरकटासन। मरकटासन के लिए दोनों हाथ को फैला लेंगे इस तरह से, और सर और पैर को अपोजिट डायरेक्शन में ले जाएंगे। कमर में खिंचाव महसूस होगा। जब भी आप करें इसमें आप 30 सेकंड से 1 मिनट रुकिएगा। मैं आपको सिंबॉलिक बता रहा हूँ। दूसरी तरफ से करेंगे इस तरह से। कोशिश करिए कि पैर आपके जमीन पर टिके। हाथ आपके जमीन पे भी रहने चाहिए इस तरह से। अब करेंगे हलासन। पैरों को ऊपर ले जाएंगे सीधा, और उसके बाद धीरे धीरे झुकेंगे पीछे की तरफ इस तरह से। कमर में खिंचाव महसूस होगा। तो ये है हलासन, चौथा पोज। और अब करेंगे पादांजलि वर्षासन। उसके लिए पैरों को ऊपर ले आएंगे इस तरह से, और हाथों को बीच में से ले जाते हुए दोनों पैरों को पकड़ लेंगे और सर और पैर को पास में लेके आएंगे। कोशिश करेंगे, अगर आप नहीं कर सकते तो ज्यादा फोर्स मत करिएगा बॉडी को, अदरवाइज इस तरह से करना है। सांस छोड़ते हुए आपको थाइज और कमर में खिंचाव महसूस होगा। इस तरह से पादांगुष्ठ नासास्पर्शासन। तो ये थे स्पाइन के 5 पोजेस।